सो गाइज जैसे ही आप फ्रिज ओपन करते हो तो वहाँ पे साइड में आपको दिखेगा टेम्परेचर कंट्रोलर, जिसमें आपको 3 मौसम दिए हुए हैं, समर, मॉनसून एंड विंटर। और ये पॉइंटर जो है, जैसे कि अभी ये मॉनसून पे है तो इसका मतलब है कि अभी एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे। आप समर पे जैसे ही करोगे ये हाई टेम्परेचर के लिए हो जाएगा। फिर विंटर में करोगे एकदम नॉर्मल, एकदम डाउन कूलिंग देगा ये। और जैसा आपका सीजन रहे उस तरीके से आप पॉइंटर उस तरफ घुमा देना। जैसे कि अभी थोड़ा-सा ठंडा भी नहीं है और गर्म भी नहीं है सीज़न, तो आप अभी मॉनसून पे रख सकते हो। और यहाँ पे एक चार्ट भी बना हुआ है जिस पे सब कुछ डिटेल में